बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो आज हम एक हेल्दी डिश बना रहे हैं आपके लिए। तो कॉलीफ्लावर, गोभी, आलू और चिकन की ये मज़ेदार रेसिपी और साथ साथ इसके हेल्थ बेनिफिट्स बहुत ज़्यादा हैं। लो कार्ब है गोभी। इट इज़ अ गुड ऑप्शन फॉर वेट लॉस, रिच इन विटामिन सी, विटामिन के, पोटाशियम, मैग्नीशियम एंड कैल्शियम। और ये स्टमक डिसऑर्डर, मैदे की खराबी को दूर करती है और ये कैंसर से बचाती है और हेल्थ स्किन बेनिफिट्स भी बहुत ज़्यादा हैं। तो आइए रेसिपी स्टार्ट करते हैं और बेनिफिट्स भी आपको बताते जाएंगे। कढ़ाई में ऑयल डाला है, ऑयल हाफ कप डाला है। आपको रेसिपी बताता जाऊंगा, तो आपने फॉलो करना है, चैनल को सब्सक्राइब करना है। ये हमने चॉप कटिंग में ऑनियन, 2 दरमियाने साइज़ के ऑनियन लिए हैं, ये डाले हैं। इनको हल्का सा ब्राउन करेंगे, और बहुत मज़े की रेसिपी, हेल्थ बेनिफिट्स मैंने आपको बता दिए हैं। अब अदरक, लहसुन और सब्ज़ मिर्चों का पेस्ट डालेंगे। प्याज आप देख सकते हैं गोल्डन ब्राउन हुए हैं, ज़्यादा ब्राउन नहीं किया, हल्के ब्राउन है, गोल्डन ब्राउन। तो थोड़ा सा इसको फ्राई करेंगे। अदरक, लहसुन और सब्ज़ मिर्चों के पेस्ट में चिकन डाल दिया है। चिकन को फ्राई करेंगे। चिकन के तकरीबन हाफ kg चिकन है। चिकन को फ्राई करना है, अच्छे से भूनना है, अच्छे से इसकी महक ख़त्म करनी है। बहुत मज़े की सर्दियों के लिए आप घर में बनाएं। बहुत अच्छी रेसिपी भी दे रहा हूँ और उसके साथ आपको इसके हेल्थ बेनिफिट्स भी बता रहा हूँ। थोड़ा सा पानी डालेंगे ताकि नीचे ना लगे और इसको दोबारा फ्राई करना है। चिकन का कलर चेंज होते तक हम इसको फ्राई करेंगे और इसमें मिसाले ऐड करेंगे। मिसाले भी बहुत यूनिक मिसाले जाएंगे। ये 1 टेबलस्पून भर के हमने नमक डाला है। मिसाले जो हैं हम एक ही दफ़ा डाल देने हैं और अच्छे डालने हैं। 1 टेबलस्पून से थोड़ा सा कम लाल मिर्चों का पाउडर डाला है। गरम मसाला पाउडर हाफ टेबलस्पून डाला है और धनिया पाउडर डाला है 2 टेबलस्पून। 1 टेबलस्पून से थोड़ा सा कम डाला है, 2 टेबलस्पून डाले हैं। उसके बाद हम डालेंगे काली मिर्चें, सफ़ेद मिर्चों का पाउडर भी हमने डालना है इसके अंदर, और काली मिर्चें और सफ़ेद मिर्चों का पाउडर डाला है हाफ टेबलस्पून। और उसके बाद हम आखिर में डालेंगे ज़ीरा पाउडर का 1 टेबलस्पून। और बस हमारे मिसाले यहाँ पे एंड हो जाएंगे। इन्हीं मिसालों में हमने अब चिकन को और हल्दी डाली है, सॉरी हल्दी मैं भूल गया था, हल्दी डालनी है। और अब इन्हीं मिसालों को हमने अच्छे से भूनना है और इन्हीं मिसालों में हमने सारी रेसिपी, लेकिन रेसिपी की एक जो मेथड होता है वो आपने पूरा देखना है कि कैसे इसको हमने फ्राई करना है चिकन को। थोड़ा सा इसको हमने चिकन को पकाना है क्योंकि चिकन देर से गलेगी, सब्जियां जल्दी बन जाती हैं। इसके अंदर टमाटर डालेंगे, टमाटर डाल के दोबारा भूनेंगे इसको। आपने पूरी रेसिपी ऐसे अगर फॉलो की तो ही आपको मज़ेदार एक रेसिपी मिलेगी। नहीं तो आम जो चिकन गोभी की रेसिपी, इसको हम थोड़ा सा ढकेंगे, ढक के बनाएंगे थोड़ा सा इसको, क्योंकि ये जो हमारे टमाटर हैं ये थोड़े सॉफ्ट हो जाएंगे। चिकन को हम भून रहे हैं, चिकन को हमने गलाना है। चिकन जब गल जाएगी तो नेक्स्ट प्रोसेस फिर शुरू करेंगे, लेकिन अभी हमने चिकन को गलाना है और जो मिसाले डाले हैं, टमाटर सॉफ्ट करने हैं, तो इसको हमने ढक के भी पकाया है। और अब इसको मज़ीद इसके अंदर जो चेंजिंग आएंगी वो मैं आपको बताता जाऊंगा। लें जी, अब काफ़ी हद तक प्याज सॉफ्ट हो गए हैं। अब हमने चिकन को गलाने के लिए पानी डाला और इसको ढक के पकाएंगे चिकन को तकरीबन 10 मिनट के लिए, 10 से 15 मिनट के लिए मीडियम लो फ्लेम के ऊपर हमने इसको ढक देना है। ढक के पकाने के बाद जब दोबारा लीड हटाएंगे, ढक्कन हटाएंगे, तो ये हमारी चिकन जो है वो काफ़ी 90% तक गल चुकी होगी। मिसाले हमारे एब्जॉर्ब हो चुके होंगे और हमारा एक अच्छा सा एक जैसे कोरमा स्टाइल एक होता है उसके बाद हमने इसके अंदर डालने हैं गोभी, कॉलीफ्लावर और आलू डालने हैं। और देखें जी, अब इन मिसालों से और इस चिकन के जो ग्रेवी थी इसके अंदर हमने सारा ये कोट कर देना है। इस दोनों बहुत स्पाइसी मज़ेदार रेसिपी बनने वाली है। तो आपने इसको एंड तक देखना है, इसको ट्राई करना है इस रेसिपी को। ये ढाबा स्टाइल हर रेसिपी में मैं कहता हूँ, लेकिन ये ढाबा स्टाइल नहीं है, ये मेरी अपनी रेसिपी है। ये घर पे
मैंने बनाई है तो सोचा आपके साथ शेयर कर दूं। तो आपने भी ज़रूर इसको रेसिपी को ट्राई करना है और मुझे कमेंट्स करना है कि ये कैसी रेसिपी थी जो सब्जियों की हेल्दी। अब इसको हम ढक के पकाएंगे, पानी नहीं डाला, लो फ्लेम के ऊपर तकरीबन 10 से 15 मिनट तक इसको लो फ्लेम के ऊपर बनाना है, पानी नहीं डालना। इसका अपना सब्जी का पानी होता है, ये उसी में ही पक जाएगी, ज़्यादा पानी डालने की कोई ज़रूरत नहीं है। देखें जी, ये पानी आप देख सकते हैं, हमने 10 मिनट के बाद इसको खोला और चेक किया कि ये कितना रह गया। तकरीबन ये 70% तक हमारी सब्जियां भी गल चुकी हैं। एक दफ़ा फिर हम इसके ऊपर ढक्कन देंगे और तकरीबन फिर 5 से 10 मिनट तक इसको हमने लो फ्लेम के ऊपर पकाना है। देखें धुएँ निकलना शुरू हो गए हैं और माशाल्लाह ये हमारी सब्जियां गल गई हैं और बिल्कुल माशाल्लाह पक चुकी हैं। बस इसके अंदर जो थोड़ा सा पानी है, हाई फ्लेम के ऊपर इसको कम करेंगे और इसके ऊपर हमने सब्ज़ मिर्चें डालेंगे 4 से 5 अदद, और काली मिर्चें और गरम मसाला, होममेड गरम मसाला इसके ऊपर छिड़केंगे और ये मज़ेदार रेसिपी बन के तैयार हो जाएगी। तो इसके बेनिफिट्स मैं पहले भी बता चुका हूँ, मज़ीद आप सुन लें। ये ब्लड क्लॉटिंग में बहुत काम देती है क्योंकि इसके अंदर विटामिन के होता है, एंटीऑक्सीडेंट है। तो ये सोजिश जो जिस्म में होती है ये उसको ख़त्म करती है। कैंसर से बचाव के इसके अंदर विटामिन्स पाए जाते हैं, मिनरल से भरपूर है। तो आप ये ज़रूर इसको ट्राई करें, घर पे बनाएं, बच्चों को खिलाएं, बच्चे बहुत शौक़ से खाते हैं। अगर रेसिपी अच्छी बनी हो तो आप ये इसकी फ़ाइनल लुक आपको पहले भी दिखा चुका हूँ। ये देखें जी, काली मिर्चें और हमने गरम मसाला इसके ऊपर दोबारा से छिड़कना है, अच्छी खुशबू आएगी। देखें जी, तो चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें। मिलते हैं नेक्स्ट रेसिपी में, तो तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।